वेलकम टू माय चैनल न्यूज़ स्पार्क ऑटो इलेक्ट्रिक वर्क्स। आज हमारे पास आया है जितो BS6 गाड़ी स्टार्ट हो रही है, पर इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में जो है DF का जो लैंप है वो ऑन है और इसमें एरर आ रहा है। देखते हैं हम इसमें एरर क्या आ रहा है। इसमें एरर बता रहा है E22 DF एरर नो स्टार्ट 77 किलोमीटर। अब हम इसका काम करते हैं महिंद्रा स्मार्ट से। गाड़ी है जितो BS6। देखते हैं हम इसमें DT से क्या बन रहा है। इसमें DT से है SCR इंडोसमेंट स्टार्ट इनपो 1, SCR इंडोसमेंट स्टार्ट इनपो 2। ये व्हीकल स्पीड सिग्नल जो है हिल्ड में है, व्हीकल स्पीड सेंसर जो हिल्ड में है। SCR इंडोसमेंट लेवल 2 एक्टिवेटेड। और हमने इसका बैटरी वायर निकाला था, इसकी वजह से परमानेंटली बैटरी सप्लाई कर रहा है। DF प्रेशर बिल्डअप एरर डिटेक्टेड। ये जो लास्ट वाला जो एरर है P24F DF प्रेशर बिल्डअप एरर, इसकी वजह से जो है इंडोसमेंट का कोड बना है। अब हम इसका देखते हैं इसका प्रॉब्लम क्या है। इसके बाद हम जाएंगे मैसेज में जाकर हम देखते हैं क्या है। में दिखा रहा है अपने DT से। पहले हम इसको इरेज करते हैं, देखते हैं DT से कौन सा बचता है। येताना परत पहले हम चेक करेंगे फिजिकली कहाँ पे DF लीक है कि जैसे हम देख रहे हैं यहाँ पे DF जो है पूरा लीक हो गया है। ये मोटर में से लीक है इसका DF। एक नॉब जो है यहाँ पे देख सकते हैं क्रैक हो चुका है, नीचे से हुआ घिसा हुआ है, इसकी वजह से क्रैक हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, इसके मोटर को निकाल लेंगे। 1, 2 और 3 बोल्ट है, इसको हम निकालेंगे। हमें जो मदद कर रहे हैं वो मातोश्री ऑटो केयर के ओनर है श्री बालकृष्ण मिस्त्री, उनके वर्कशॉप पे हम आज आए हैं। पहले हम DF का जो लाइन है, DF का सप्लाई लाइन को निकालेंगे। पहले हम कपलर निकाल लेंगे दोनों।
तर तो गरजेत देईल की निवांत असला मोटर तर हमारे देईल यहाँ की. पे डैमेज हुआ है, देख सकते हैं हम यहाँ पे जो जहाँ पे हमारा पाइप बैठता है वो मोटर डैमेज हो चुका है। तो इसको हम देख सकते हैं कि कितने पिन का मोटर है ये। पहले हमें पिन गिनना है, 1 2 3 4 5 6 7 पिन का ये मोटर है। अब हम इसको करेंगे रिप्लेस। हमने ये नया पार्ट मंगाया हुआ है, हमने ये मोटर नया वाला मंगाया है, देख सकते हैं हम 7 पिन का है। अब उसको करेंगे हम फिटिंग। इसको हम फिट कर लेंगे पूरी तरह से टाइट करके। प्रेस में बैठता है सिर्फ, नॉब देख कर प्रेस करेंगे। तो उसके बाद जो उसका बोल्ट है वो पूरा लगा लेंगे हम। ये बैठ गया है मोटर अपना। कपलर भी हमने लगा दिया है। तीनों बोल्ट को जो है सीक्वेंस को जो है हम टाइट करेंगे। तो प्लास्टिक का है, इसकी वजह से ज़्यादा टाइट ना करें। जब तसल्ली हो कि ये पूरा फुल टाइट हो गया है तो उसको कसने का कम करें। झोपून बस कर. सेम सीक्वेंस में टाइट करना है। टाइट होने के बाद उसको रख देना है। ये हमारा मोटर टाइट हो चुका है। अब हम इसका डीएफ का लाइन जोड़ेंगे। करंट का ये कर लेंगे। देख सकते हैं हमारा मोटर जो है एकदम प्लेन सरफेस पे बैठ चुका है, अच्छी तरह से टाइट हो चुका है। और इसके बाद हम फ्यूल लाइन जोड़ेंगे, अपना डीएफ का लाइन जोड़ेंगे। इन्हीं की वजह से जो हमारा नॉब है जो पाइप के अंदर फंस गया है, पहले हम इसको निकालेंगे, उसके बाद इसको फिट करके बाकी का प्रोसेस करेंगे। देख सकते हैं हमने जो है डीएफ का लाइन और मोटर जो फिटिंग कर लिए। अब हम करेंगे आगे की प्रोसेस। मोटर रिप्लेसमेंट करने के बाद हम डीएफ फिल करेंगे। इसमें हम 6 लीटर के 2 बाल्टी जो है फिल कर रहे हैं।
ऊपर से दे दे बाबा वरना आता है फिर से हम जाएंगे महिंद्रा स्मार्ट, ये तो बेसिक्स में जाएंगे। हमारा 3 DTC अभी करंट में है। उसके बाद जाएंगे हम EMS सिस्टम में। हमारा तीनों DTC जो है इंडस्ट्रीमेंट का वो रेड में है, करंट में है। इसके बाद में हम जाएंगे रूटीन्स में। पहले हम जाएंगे राइट डाटा में। यहाँ पे जाएंगे राइट वन में। यहाँ देखेंगे हम DV का लेवल 0 बता रहा है और रनिंग जो है 77 किलोमीटर बता रहा है। यहाँ पे हम देखेंगे क्योंकि हमारे हिस्से में 5.3 राइट वन में जाएंगे क्योंकि हमारी गाड़ी 2024 मॉडल है। यहाँ पे देख सकते हैं हम टैंक लेवल बता रहा है 6880 किलोमीटर और ओवरऑल 77 किलोमीटर ऑल बता रहा है क्योंकि इसमें एरर है। अब हमें इसे रीसेट करना है। इसके बाद हम जाएंगे रूटीन्स में। यहाँ पे जाएंगे SM 5.3 SCR में। फर्स्ट फीलिंग टेस्ट रूटीन्स। हमारा जो गाड़ी है अभी हमने स्टार्ट नहीं किया है, इसकी वजह से पूरा ठंडा है, इसकी वजह से सब कंडीशन हमारे अच्छी हैं। इसके बाद हम करेंगे ओके, यस करेंगे। जो हमारा जो है फर्स्ट फीलिंग टेस्ट स्टार्ट हो चुकी है। ओके कंप्लीट हो चुकी है हमारी। उसके बाद हम करेंगे प्रेशर पर प्रेशर टेस्ट। ओके करेंगे, स्टार्ट करेंगे, ओके यस करेंगे। प्रेशर पे प्रेशर टेस्ट स्टार्ट हो चुकी है, कंप्लीटेड। उसके बाद हम करेंगे SCR एम्प्टिंग टेस्ट। SCR एम्प्टिंग टेस्ट रूटीन्स ओके यस। हमारी टेस्ट स्टार्ट हो चुकी है। DeNOx 53 SCR एम्प्टिंग टेस्ट 2024 मॉडल है, इसकी वजह से हमें सब टेस्ट जो है SCR में नहीं करनी है, SM 5.3 SCR में करनी है। टेस्ट जो है 2 से 3 मिनट का वक्त लेगा। कंप्लीट हो चुकी है हमारी टेस्ट। इसके बाद करेंगे SCR लीक DeNOx 53 SCR लीक डिटेक्शन टेस्ट। ओके यस, स्टार्ट हो चुकी है। ये भी 2 से 3 मिनट का वक्त लेगी।
अगर इसमें कोई भी टेस्ट फेल हो जाती है तो हमें फिर चेक करना पड़ेगा, जो कोड बनता है उस हिसाब से हमें आगे की प्रोसेस करनी पड़ेगी। हमारे अभी कोई भी टेस्ट फेल नहीं हुए। टेस्ट सक्सेसफुल हो चुका है। DeNOx 53 SCR लीक डिटेक्शन टेस्ट रूटीन सक्सेसफुली कंप्लीटेड। इसके बाद हम करेंगे नेक्स्ट टेस्ट DeNOx 53 SCR डोजिंग वॉल ड्राई एक्सट्रूशन टेस्ट। ओके करेंगे, रूटीन्स ओके यस। ये भी हमारी टेस्ट स्टार्ट हो चुकी है, कंप्लीट हो चुकी है। उसके बाद करेंगे हम नेक्स्ट टेस्ट SCR डोजिंग एक्यूरेसी टेस्ट रूटीन्स ओके ऐसे करेंगे। इसकी प्री कंडीशन अलग है, इसके वजह से टेस्ट नहीं होगी। इसके बाद लास्ट वाली टेस्ट करेंगे SCR ऑटो ये वोल्ट टेस्ट रूटीन्स स्टार्ट ओके यस। जब हम ये टेस्ट करते हैं हमारा जो DF का पंप है वो नॉइज़ करेगा। प्रेशर प्रिपरेशन टेस्ट और फर्स्ट फिलिंग टेस्ट और ये थर्ड वाला लास्ट वाला जो है SCR ये वोल्ट टेस्ट, इसमें सिर्फ मोटर नॉइज़ करेगा, बाकी कौन से में नॉइज़ आवाज़ नहीं आएगा। ये रूटीन सक्सेसफुली कंप्लीटेड हो चुका है। ये टेस्ट भी हमारी हो चुकी है। इसके बाद हम जाएंगे DTC में, राइट डाटा में जाएंगे। उसके बाद हम जाएंगे राइट डाटा, SM 5.3 राइट। यहाँ पे हम जाएंगे टेस्ट ये करेंगे SCR DF रिफिल टेस्ट रिसेट करेंगे यस सक्सेसफुली। ये रिसेट करने के बाद जो है हमें अभी गाड़ी को जो है टेस्ट ड्राइव करना पड़ेगा। ये हमारे देख सकते हैं हम DTC पूरी हिल्ड में आ चुकी हैं, पूरी DTC हिल्ड में आ चुकी हैं। और यहाँ पे हम देख सकते हैं हमारा एरर भी जा चुका है। अब हम करेंगे इसको टेस्ट ड्राइव। टेस्ट ड्राइव में देखेंगे हम कि एरर कुछ बनता है क्या। यहाँ पे हमारे DTC क्लियर करेंगे, हम DTC क्लियर करेंगे एस करेंगे तो हम DTC पूरा क्लियर हो चुका है। और यहाँ पे हम राइट डाटा में देखेंगे कि हमारा DF का लेवल क्या बता रहा है। यहाँ पे अभी डिस्टेंस जो है बता रहा है 6909 किलोमीटर, 6909 किलोमीटर। अब हमको इसको करेंगे टेस्ट ड्राइव। हमने इसका टेस्ट ड्राइव कर लिया है, देखते हैं हम DTC कुछ है क्या इसमें आया है क्या। ये में
डीटीसी कुछ नहीं है हमारा, डीटीसी पूरा जा चुका है। और इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में भी है जो कोई एरर नहीं है। डीटीसी भी कुछ नहीं है हमारा। इस तरह से हमने डीएफ का मोटर जो है रिप्लेस किया है और एरर पर काम किया है। इस तरह के इंफॉर्मेशन वीडियो के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।